I hope everyone can see me. Yes, sir. Let's start. Yes, sir. Without waiting further, chalo, let's start. And today you will learn some unique things about time management. And this is very important for your studies because most of you, I don't think, would be doing 50% of the things which I'm going to discuss today. So you have to first understand everything and then apply it, and then you will increase your productivity 3 to 4 times, right? And you will have more time to sleep, more time to play, and your studies will become very easy. So we'll work on working smart is better than working hard. Okay, so today we go on to our time management system. Okay, so that is what we will be discussing, right? Children, you will be getting recording, so don't ask me for this record or this. We'll be sharing the video, don't worry. Okay, so now management is a very common word which we use in day-to-day life. But here we'll be discussing about time management. And till the end of the session today, you will realize that you waste more time than using that, right? So let's get ahead and go with our time management. Okay. So this clock is very important thing, right? The first thing is this clock. So you need to do what this clock does. Keep going. The clock never stops. So you also need to keep going, right? So we'll discuss about the lot of things. We have lots and lots of things to discuss. We will have daily schedules. We will have weekly schedules and even monthly holiday schedules, exam schedules, the power naps. What do you do with the recorded lecture? This is just a part of it. So I'll be discussing a lot of things in detail. So first things first, right? You might have 10 things to do in a day. First, you need to set your priority list. First things first. So if you don't have that going, whenever you have different order of things, then it becomes difficult. So we'll have first things first. Now, when you do any study, you need to find out the maximum weightage, which chapter has maximum weightage, and put your time accordingly. So maybe a chapter has a lesser time and you put more time there, then it's of no use. You need to identify which are your weak subjects, where you have more problem. Then this mistake copy has a mistake. So yes, this concept I'll tell you, though now it is not of much use because you're at fag end of the year. Then your textbooks, NCRTs, PYQs, and others. Now, PYQs for class 10th and 12th, it is previous year questions. Whereas for 6th, 7th, 8th, 9th, 11th student, it is the last year question papers of your school. So we'll be discussing on this. Formula copy. So I'll just discuss few things today. So first, I'll just brief up in short your holiday schedule. So let me get the schedule coming here and then I'll brief. And even I'll discuss about what to eat during exams, when to study, what time is best, how do you get the best benefit, right? So this is the first thing you need to do, holiday schedule. And this is, I have tried very scientifically, this gives the maximum output. And if you can follow it even 2 days a week, in a week, if you follow this 2 days minimum, your productivity is going to increase. And you need to focus, children. This is the most important part here, not with this. If you can do this, you'll be done and you will enjoy it. Now see, this is very arbitrary. You can vary your time half an hour, 1 hour here and there. And after this, I'll go to weekly and other schedules. This I have discussed with many of you even in my previous sessions. But I'll go through it. And I now in exam, during exam time, this is the most important thing. Because most of you are on prep, leave, or holiday. So first thing is you get up at 6 o'clock and time it, 30 minutes is enough to get ready.
रेडी नॉट एज इन स्कूल ड्रेस वगैरह लेके, ब्रश करके एंड अपना फ्रेश होके, देन गिव योर फर्स्ट सेशन टू द मोस्ट वीकेस्ट सब्जेक्ट, जो आपको सबसे तंग करता है। जब ब्रेन फ्रेश होता है, सबसे पहले आपको एक सेशन 2 घंटे का लेना है, दो यू मे टेक 1.5 ऑल्सो, बट नॉट मोर देन 2, बिकॉज देन यू लूज आउट ऑन योर कॉन्सेंट्रेशन एंड योर प्रोडक्टिविटी गोज डाउन। एंड मैं उन बच्चों के लिए भी 1 मिनट बता दूं जिन्होंने पूरे साल पढ़ाई नहीं की, स्टिल देयर इज लॉट ऑफ टाइम एंड आई विल शो यू टुडे, इवन इन 20 डेज यू कैन डू वंडर्स। 8:30 टू 9:30 ब्रेकफास्ट, विच इंक्लूड्स योर बेथिंग एंड एवरीथिंग। देन कम्स द सेकेंड सेशन विद द सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट फॉर यू, एंड देन 11:30 टू 12 PM शुड बी रेस्ट। But then here you need to put in oxygen into your brain, juice, salads, and thing. And you can also listen to some light music. So juice, salads are the time 11:30 to 12. Minimum 2 fruits you must have, some vegetables, because ye nahi karoge, so you will suffer a lot. This plays a very important role. And then 12 to 2 p.m. third session. अगर तुमने ये कर लिया, you have studied 6 hours today. And that is enough enough. And in most of, for most of you, if you do it in first half, you are done for the day. And then have a very good lunch. Must lunch karo. And then this is the second important. Though I have put 1.5 hour, but it depends student to student. 45 minutes sona zaruri hai. Jo bache nahi sote, wo unknowingly apni productivity kam karte hain. So this is something very important. Please, 30 minutes kam se kam sona zarur hai, because this also needs rest. You have used it 6 hours. Now you can't expect ki wo chalta rahega. Usko half an hour, 45 minutes break dena zaruri hai. And then begin your fourth session. You are recharged. Pura recharge ho gaya, jaise mobile recharge kar sakte hai. And then go for play. That is very much required. If you don't do physical activity of 1 hour in a day, your brain loses out. Your memory increases. जो लोग physical activity करते हैं, memory में फर्क पड़ता है. So it is a must. It's a dance, or any physical activity has to be done. And then come to the fifth session, 6:30 to 8, और इसमें ना snacks का भी provision कर लेना. So either before playing or after playing, whatever suits you, have little snacks. Fifth session, 8 to 9 compulsorily इसके बीच dinner ले लेना, don't delay after 9, 8:30 dinner लो, so that and then have a walk or do something so that you are relaxed, and then this is a must. अगर ये नहीं करेंगे, your study is a waste. I'm telling you, 9 to 11 revise what all you have studied. Without revision, your study is just one way going ahead. अगर ये टेक्निक सीख ली ट्वाइस ए वीक, नथिंग है, फिर कुछ पढ़ना ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि तुमने 2 दिन में बाकी 5 दिन की बैटिंग कर ली. एंड बाय द टाइम यू कम हियर, स्लीप 11 to 6, व्हिच इज 7 आवर्स, 1.5, यू हैव स्टडीड फॉर 11 आवर्स, तो 24 घंटे में 11 घंटे पढ़ लिया, बाकी 13 घंटे आपके पास अपने, जिसमें सोना भी है, खेलना भी है, सब कुछ इंक्लूडेड है. एंड यू सी, अभी भी एग्जाम में मोस्ट ऑफ यू मस्ट बी हैविंग 5 Saturday and Sunday. तो 10 अगर ऐसे निकल जाते हैं अराउंड, तो इट इज यू नो 11 आवर्स, 11 आवर्स ए डे, तो 10, 110 घंटे आप पढ़ लोगे. 110 घंटे में बहुत कुछ हो जाता है. बट मेक श्योर यू डू दिस स्लीप, यू डू दिस फर्स्ट हाफ एंड यू डू दिस रिविजन. दैट इज योर हॉलीडे शेड्यूल शुड बी लाइक. But with play and this, right? So I hope you have got this scheduled, lovely one, and just start. Or if कुछ तो मुश्किल लग रहा है, at least do this part. But ये part में हम सबसे ज़्यादा lose out करते हैं. सुबह late उठेंगे, तब तक दिन निकल जाता है. So that is what it is. Now some argue कि हम रात को ही पढ़ते हैं. Now children, all your exams are in the morning. Sleep timing को adjust करना भी बहुत मुश्किल होता है. So please avoid late night study. Balance it into 2 halves. Your productivity will increase definitely. और मेरा नहीं है विश्वास, आप एक बार करके देखिए. जैसे मैंने बताया, अगर आपको लगता है कि मेरा method अच्छा नहीं है, then follow what you want. ठीक है ना? So that is what it is. Now this is daily schedule.
जब आप कोचिंग भी जाते हो, स्कूल भी जाते हो, तो कुछ लोगों को अगर बैलेंस करना है, दैट इज ऑब्वियसली फॉर 10 12th यू आर नॉट गोइंग, यू कैन कंटिन्यू विद व्हाट इट इज, बट देन आगे और चीजें आ रही हैं. सो वेक अप एट 5:50 AM, गेट रेडी बाय 6 AM. 6 to 7 यू कैन ऑलवेज हैव अ 1 आवर सेशन बिफोर गोइंग टू स्कूल, क्योंकि इन दिनों में टाइम हाथ में उतना नहीं होता. पर जो बच्चे अगर इसको कर लेते हैं, दे कैन डेफिनेटली डू दिस. 7 to 7:30 यूज बस फॉर रिविजन, बिकॉज रिविजन में मैंने नया नहीं पढ़ना, जो पिछली रात को पढ़ा एक रिकैप लेने से लॉन्ग टर्म मेमोरी में चला जाता. यूटिलाइज द टाइम ड्यूरिंग फ्री पीरियड. अभी स्कूल में फ्री पीरियड्स बहुत होते हैं, ऑलवेज टेक समथिंग टू स्कूल सो दैट यू कैन रिवाइज. रिविजन शुड बी इन स्कूल. 2:30 में बी यू आर बैक फ्रॉम स्कूल. कुछ लोग 3 बजे आते हैं, ऐसे टाइम वेरिएशन है. 3 to 3:45 एक नैप लेना है, नहीं तो आगे की स्टडी बेकार है, स्कूल से थक के आए हो आप. मेनी पीपल आई हैव सीन जस्ट कमिंग फ्रॉम स्कूल, खाया भाग गए. अरे 20 मिनट भी नैप ले लो, योर इफेक्टिव थिंग बन जाएगा. मे बी यू हैव 4 to 7 कोचिंग. देन 7:30 to 8:30 एक सेल्फ स्टडी टाइम निकालो. 8:30 to 9 डिनर, एंड देन 9 to 10, 9 to 10 to 10:30 सेल्फ स्टडी एंड स्लीप. सो इवन ऑन ए कोचिंग डे इफ यू रियली स्ट्रगल, देखो 5 5 मिनट भी इंपॉर्टेंट होते हैं. 5 मिनट्स यू कैन रिवाइज वन बिग आंसर, और 10 मिनट्स. सो यूज मिनट्स ऑल्सो वेन यू आर शॉर्ट ऑफ टाइम. अगर ये नहीं करोगे तो इट बिकम्स वेरी डिफिकल्ट. इफ यू वेस्ट योर टाइम कि 5 मिनट है, 10 मिनट है, हम क्या करेंगे? अरे 10 मिनट में एक आंसर याद कर सकते हो, फॉर्मूला लर्न कर सकते हो, देर आर मेनी थिंग यू कैन डू. सो इवन इन दिस डे इफ यू प्लान इट 1 आवर, 1/2 आवर, यहाँ पे 1 घंटा मिल ही जाएगा, 2.5 आवर्स, 3.5, तो 4 to 5 hours even with school and coaching you can do. Worst come worst, तो मेरी बात मत मानो, 3 घंटे तो निकल जाएंगे, 5 घंटे नहीं. So see every day 3. Now this is when there is no coaching. तो जब coaching नहीं है, तो what you can do, इतना schedule तो same रहेगा, लेकिन school से आने के बाद आप nap के बाद self study करोगे. जिस दिन coaching नहीं जाते, games and other activities, study and do this. So this should be your schedule when you are not going to coaching. 4 to 4:30, 5:30 sleep, games जरूरी है, then self study, study, dinner and go for this. So that is how now you need to plan your thing. और अब मैं वीकली और मंथली शेड्यूल पे आऊंगा, देन यू विल लर्न हाउ दिस इफेक्टिव थिंग्स कैन बी मेड. जब तक आप ये सब नहीं करोगे, तब तक इट बिकम्स वेरी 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 डिफिकल्ट फॉर यू. सो यू नीड टू हैव द शेड्यूल. एंड आई नो मैंने यहाँ पे 5 में से 3 बोला, तो एटलीस्ट इफ यू प्लान फॉर 5, 4 तो यूटिलाइज होगा, अदरवाइज वी विल एंड अप डूइंग नथिंग. दिस एग्जाम डेज टाइम हैज टू बी प्लान, देन ओनली यू विल बी सक्सेसफुल, नहीं तो आप कुछ भी नहीं कर पाओगे. एंड ऑलवेज कीप टाइम फॉर प्लेइंग बच्चे, अदरवाइज इट इज नॉट गोइंग टू हेल्प यू. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? So that is the most important part which everyone should keep in mind. Now, I hope you are a little bit clear, and this is how you sleep 10:30 to 5:15 AM, so that the next day का schedule आपका manage हो जाए. तो बच्चों इसको ना अब exam time तक follow करना है आपको, holiday schedule ये, and I'll teach you something more as we go ahead. I hope it is gone. Okay. Now, कुछ लोगों को ना इस वक्त कॉन्फिडेंस कम होता है, एंजाइटी होती है, इतना कोर्स है हम करेंगे कैसे. इफ यू स्टार्ट थिंकिंग फॉर एवरीथिंग एवरी डे, यू विल जस्ट कीप वेस्टिंग योर टाइम. दिस इज द टाइम वेयर योर ब्रेन स्टार्ट्स कंट्रोलिंग यू, एंड यहीं पे प्रॉब्लम होती है, नेगेटिव थॉट्स आते हैं और हम सब कुछ छोड़ के बैठ जाते हैं. एक बार सोचो कि व्हाई आर यू थिंकिंग ऑफ एवरीथिंग, स्टार्ट विद समथिंग, एक चीज को खत्म करो, धीरे धीरे आगे बढ़ो, एंड डू पहले इंपॉर्टेंट थिंग्स. एटलीस्ट कि पूरे साल कुछ नहीं किया तो रोने से तो कुछ नहीं होगा. एटलीस्ट टेक अप टाइम, शेड्यूल बनाओ कि अब मुझे करना है, और धीरे धीरे धीरे. नाउ व्हेन यू टॉक ऑफ नेशनलिस्ट मूवमेंट, इंडिया का फ्रीडम, कैन यू टेल मी द नेम विच कम्स टू योर माइंड? इंडियन नेशनल आर्मी, नो, द व्हेन वी टॉक ऑफ आवर इंडिपेंडेंस, महात्मा फ्रीडम, गांधी। यस. नाउ जस्ट थिंक, वो महात्मा गांधी अगर ये सोचते कि यार मेरे अकेले के करने से क्या होगा, इतना सारा ब्रिटिश को कैसे. ही अलोन स्टार्टेड द मूवमेंट इन 1915 आफ्टर कमिंग बैक फ्रॉम अफ्रीका, एंड सी ही मेड अ डिफरेंस. एक रूम में पूरा अंधेरा होता है, अगर तुम एक मोमबत्ती जला दो ना,
it will make it bright. So just begin. Once you start doing little things, अपने आप होगा. Don't allow yourself to be dictated by your brain. ठीक है ना? Have faith in yourself कि चलो यार मैं पूरे साल नहीं पढ़ा लेकिन मैं पढ़ूंगा तो कुछ कर ही लूंगा. एंड डोंट कंपेयर यार वो इतना आगे है. तुम कंपेयर करना अपने आप से करो यार मैंने पूरे साल तो कुछ भी नहीं पढ़ा लेकिन अब मैं चार चैप्टर आगे हूँ पांच आगे हूँ. देन यू आर अहेड ना. व्हाई आर यू कंपेयरिंग अननेसेसरीली विद अदर. एवरीबॉडी इज डिफरेंट ठीक है ना. लेकिन ये सोच के कि अब हमसे हो ना पाएगा. एंड तो यार आज ही मैंने न्यूज पढ़ी. आई डोंट नो वेदर यू रेड द न्यूज़पेपर और नॉट. रोहन बोपाना विंस डबल्स टाइटल एंड इज द ओल्डेस्ट टू विन दिस डबल स्लैम और दिस टेनिस में. इट इज जस्ट ए नंबर. अगर वो भी सोचता कि 43 में तो आज तक किसी ने नहीं जीता. ही ट्राइड. सो देयर आर मेनी पीपल हु हैव डन इट ठीक है ना. और हम इम्पॉसिबल तब तक ही कहते हैं जब तक कोई और नहीं कर सकता. जब कोई कर लेता है तो So, अब ये इंपॉर्टेंट है बेटा कि आपको क्या चीजें प्लान करनी है ये वीकली शेड्यूल के लिए. ठीक है. सो वीकली प्लानिंग और ये नाउ सी फर्स्ट व्हाट आर द थिंग्स टू बी डन. कि मुझे इस वीक में सब्जेक्ट्स क्या क्या कवर करने हैं. कोई प्रोजेक्ट या होमवर्क है. फॉर्मूला और मिस्टेक कॉपी क्या होती है. क्यूट सी कॉपी बनती है वेर यू राइट ऑल द फॉर्मूलाज ऑफ ए चैप्टर सो दैट यू कैन ऑलवेज कैरी इट व्हेनेवर यू आर देयर. मिस्टेक कॉपी क्या होती है. थ्रू आउट द ईयर आप कहीं ना कहीं हमेशा एक ही चीज में मिस्टेक करते आ रहे हैं. कुछ 3 + 2 को 6 ही लिखते आ रहे हैं. सो ट्राई टू फाइंड आउट वेर यू गो रॉन्ग सो दैट यू ट्राई टू इम्प्रूव. देन मेक नोट मेकिंग ये मैं भी आपको दिखाऊंगा. वीडियो लेक्चर मुझे इस वीक कौन से लेक्चर अगर कोई रिकॉर्डिंग या यूट्यूब देखनी है तो क्या देखना है. स्पोर्ट्स में क्या क्या करूंगा. पेंटिंग करूंगा ड्राइंग करूंगा म्यूजिक रिविजन कितना करना है. प्रैक्टिस टेस्ट क्योंकि विदाउट टेकिंग टेस्ट स्टडीज ऑफ नो यूज. कुछ बच्चे पढ़ते ही रहते हैं टेस्ट देने से डरते हैं बेकार. तो वीकली प्लानिंग में फिर इससे निकल के आएगा मेरा इस वीक में टोटल टाइम रिक्वायर्ड क्या है. मेरे पास अवेलेबल क्या है क्योंकि एवरी वीक अवेलेबिलिटी वेरीज. पर डे मुझे एवरेज कितना देना है और फिर एंड में देखो टाइम यूटिलाइज कितना है. एंड इसी से बनता है तुम्हारा मंथली प्लानिंग सेम वे. बट देन मंथली से बेटर है वीकली बना लो. सो वंस यू मेक ए वीकली प्लान यू विल हैव इन हैंड कि मैं इस वीक क्या क्या कर लूंगा. बच्चे एंड में जाके करते हैं. डोंट लीव एनीथिंग टू एंड. ये विंटर्स में ना आधे बच्चे बीमार भी पड़ते हैं एंड देन पैनिक क्या होता है अगर पहले से नहीं किया हो देन यू विल ऑलवेज सफर. सो दैट्स व्हाई आई एम सेइंग प्लान इन एडवांस. संडे इज द डे. संडे को 1 घंटा लगाना है शाम को और फिर ये देखना है कि मुझे क्या क्या इस हफ्ते करना है. और एवरी डे जब जाए ना क्रॉस करो कि अच्छा मंडे का काम था मैंने कर लिया. ट्यूसडे हम क्या है यही नहीं करते हैं. एंड देन एट द एंड वी सफर. और जब टाइम होता है ना कहीं देखा मैंने बालकनी में खड़े खड़े वैसे 2 घंटे निकाल देते हैं और बाकी चारों धाम में टाइम निकाल देते हैं. तो मैं पता है चार धाम कौन से हैं यू नो किसी को पता चार धाम. कोई बोल ही नहीं रहा सर क्या आप बोलिए इस बात. सर हाँ बोलो बोलो. यूट्यूब इंस्टाग्राम एंड तुम्हारे चार नाम वही हैं. इंस्टा सबसे आगे आ जाता है ठीक है ना. फिर वीडियो गेम हो जाते हैं टीवी और दिस यूट्यूब भाई साहब आ जाते हैं बाकी कोई भी फेसबुक वगैरह. तो ये सोशल मीडिया की जो लोग हैं यही तुम्हारे चारों धाम हैं यार. अरे आज फेसबुक पे मेरे को किसी ने लाइक किया कि नहीं. इंस्टा में मेरी पिक किसी ने देखी कि नहीं. अरे भैया इतना टाइम कहाँ है लगा रहे हो ये बाद में देख लेना. और किसी ने कमेंट कर दिया तो रिप्लाई. और कमेंट नहीं किया अरे इसने मेरे पे कमेंट नहीं किया मैं भी इसके उस पे नहीं करूंगी. हाफ द टाइम तो यही. और आजकल इंस्टा में ना एआई आ गया है. तो एक वीडियो देखो अगले बार वो ऐसे 100 वीडियोस ला के देंगे. सो वी विल डिस्कस अबाउट देम ऑल्सो. चार धाम से बाहर निकलना है. चार धाम नाउ विल गो टू फूडिंग. नाउ ब्रेकफास्ट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल दो दिस इज सजेस्टिव. मैं कोई डाइटिशियन नहीं लेकिन जस्ट आई वॉन्ट टू सजेस्ट When you have a breakfast, छुट्टी वाले दिन की बात कर रहा हूँ भाई 8 to 9 क्योंकि स्कूल के टाइम में तो ये नहीं होता. यू शुड हैव मिल्क ए वेजिटेबल सैंडविच और ए जो लोग नॉन वेज है बॉइल्ड एग जो लोग কিরকম ভাবে পড়াশোনা ম্যানেজ করতে হয় দেখো এর থেকে ভালো অ্যাডভাইস কোথাও পাবে না। Now, what I'm trying to কোন say. বলো কোন বলো কে বলো বলো এগুলো আসামিস না তারা বলো না কে বলো। Oh, hello, hello, keep quiet, otherwise I'll have to mute all. Now,
कम टू द मॉर्निंग यू शुड ऑलवेज हैव मिल्क वेजिटेबल सैंडविच दोस रोल्स और समथिंग लाइक दिस राइट पराठास एंड डोंट मिस आउट ऑन नट्स नट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट सीड्स सो इफ यू डोंट टेक दोस एलिमेंट्स इन दिस बोरिंग तो लगते हैं यार एक महीना तो खा लो एग्जाम के टाइम की बात करता हूँ बस एग्जाम के टाइम की बॉइल्ड एग जरूर लो जो लोग नॉनवेज वगैरह लेते हैं यू कैन हैव द चिकन ऑल्सो सो डिपेंड सॉसेजेस वट एवर चिकन सॉसेजेस बट देन कीप इट इन अ बैलेंस्ड वे आफ्टरनून में सैलेड ककम्बर कैरेट बीटरूट लेटस वट एवर यू वॉन्ट यार जो तुम्हें सैलेड में ब्रोकली अच्छा लगता है तुम वो खाओ फ्रूट्स में विटामिन सी जरूर इंक्लूड करो सो ऑब्वियसली दिस टाइम यू कैन हैव गावा ऑरेंजेस इससे क्या है इम्यूनिटी बढ़ती है और ऑक्सीजन जाता है नहीं तो तुम नहीं कर पाओगे जूसेस सम ऑफ द सजेस्टेड जो लोग कोकम्बर जूस पी सकते हैं विद लेमन ट्राइड अदरवाइज मेक योर ओन रेसिपी स्मूदी कहीं से यार जूस होना चाहिए एंड वन मंथ नो नो फास्ट फूड नो जंक फूड बर्गर पिज्जा को हाथ जोड़ दो एक महीने के लिए बस फिर तुम जी भर के खा लेना ठीक है ना सो वन मंथ प्लीज फॉलो व्हाट मम्मी सेज ओके वन मंथ लंच ऑब्वियसली ब्रेड्स ग्रीन वेजिटेबल दाल राइस कर्ड चिकन फिश मटन व्हाटएवर यू वांट बट हैव गुड लंच डोंट ईट बर्गर पिज्जा देखो एक महीना बाद मानो ये सब इफेक्टिव होते हैं इवनिंग स्नैक्स यू शुड हैव दिस बेसिक थिंग सो दिस इज व्हाट एंड डिनर हमेशा लाइट Don't eat too much in the dinner. It will hamper your studies. So have those balanced things and try to be there. So these are something you should follow during your exam. Scientifically, this is the thing that ये सब लेने से आपका efficiency improve होता है. And for board exam students, this is a must because you need to study long hours. And if you don't do any healthy snacks, makhana aata hai. कुछ भी आप कर लो, roasted badam, काजू. थोड़े थोड़े आप ये ले लो बट देन यू कीप दैट ओके आई नॉट वेट नाउ व्हाट इज दिस ये एक मैंने डायग्राम दिया है आपको वीकली शेड्यूल बनाने का मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे बाकी छोड़ तो इन सब में आप लिखो मंडे को मैं क्या क्या करूं ट्यूसडे को क्या क्या वेडनेसडे अलग अलग कलर से A3 चार्ट लो और ये बना के फिल करना शुरू कर दो कि मैं ये इस वीक करना है सो दैट यू हैव दैट चार्ट इन फ्रंट ऑफ यू विच कीप्स यू रिमाइंडिंग कि हमें ये करना है थोड़ा सा मेथोडिकल हो जाओगे ना यू विल यूटिलाइज योर टाइम इन ए बिग वे ठीक है ना और नहीं तो कभी नहीं कर पाओगे अब नहीं किया एक महीना तो इट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर यू ठीक है ना एंड डोंट फील लो एक महीने में कितने दिन होते हैं 30 डेज में से अगर रोज तुम 10 आवर्स पढ़ोगे 300 आवर्स 300 आवर्स में तो कोर्स खत्म हो गया रिविजन हो जाएगा अभी भी बहुत टाइम बचा है बहुत टाइम अगर ये गूगल लेंस है कभी मोबाइल यूज करते हो तो इसको जाके यूज किया करो स्कैन करो नेट से कोई भी चीज ठीक है ना और उसके बाद मेरे से ज्यादा तुम जानते हो होमवर्क में जाके डाल दो ताकि जब भी कभी ट्रेवल कर रहे हो तो तुम उसको देख के पढ़ सको लिखा हुआ नहीं है फटाफट ये स्क्रीनशॉट ले लिया दैट इज हाउ यू हैव टू यूज योर गूगल तो तुम्हें सुना भी देगा बोल बोल के ऑडिटरी मेमोरी को यूज करो ठीक है ना नाउ कम्स द बिग थिंग 72% ऑफ टीनएजर्स 13 टू 17 यूज इंस्टाग्राम ऑन अ फ्रीक्वेंट बेसिस 80% यूज व्हाट्सएप 69 स्नैपचैट 51% यूज फेसबुक एंड वेस्ट देयर टाइम एक महीना फास्टिंग कर लो भैया एक महीना फास्टिंग किसकी सोशल मीडिया फास्टिंग अगर एक महीना नोटिफिकेशंस बंद कर दोगे और इस धातु को इस प्राणी को दूर कर दोगे तो तुम्हारे नंबर बहुत आ जाएंगे ये लाइक्स ये सब बेकार हैं एंड आई टेल यू इफ यू प्लान योर डे विद 10 थिंग्स स्कोप ही नहीं है इसको देखने का क्योंकि तुम प्लान नहीं करते हो घड़ी घड़ी इसको देखते हो प्लान में ऐसा हेक्टिक रखो कि इसको देखने का टाइम ही ना मिले आधा घंटा ज्यादा खेल लो यार इसको मत देखो एक महीना इसको छोड़ दो एंड यू सी सक्सेस विल टच योर फीट दिस डिस्ट्रैक्ट्स यू ए लॉट वन मंथ नो मोबाइल और अगर मोबाइल है तो सब जितने भी सोशल मीडिया वो है ऑफ कर दो नोटिफिकेशन एक महीना बिग बॉस के घर में चले जाओ
एक महीना बिग बॉस के घर में चले जाओ और इन सब से दूर हो जाओ एंड यू सी यू विल एंजॉय ए लॉट। स्टडी भी एंड प्ले स्पोर्ट्स, चेस, कुछ भी खेलो। ये नहीं करोगे ये, लेकिन फिर भी दिल है कि मानता नहीं, तो कोई बात नहीं। आइडेंटिफाई करो कि मैं सोशल मीडिया कौन सा वाला यूज करता हूँ, इंस्टा, ये कितना टाइम स्पेंड करता हूँ। प्लीज गिव इट ए थॉट। 2 मिनट, 2 मिनट करते हुए तुम्हारे 2 घंटे हो जाते हैं। एंड देन ज्यादा ही है, नहीं मानता दिल, कोई बात नहीं। अर्न टाइम फॉर सोशल मीडिया। व्हाट डू यू मीन बाय अर्न टाइम? कि आज मैं 2 घंटे पढ़ूंगी पहले तो 15 मिनट देख, ठीक है, फिर 2 घंटे देखूंगी 15-20 मिनट, तो दिन में 8 घंटे पढ़ के अगर तुमने 1 घंटा देखा तो इट इज नो, यू नो वो टू से कि रिग्रेट फॉर अस, कोई बात नहीं है। 8 घंटे पढ़ के तुमने 1 घंटा देखा, दिल नहीं मानता ना, तो एटलीस्ट अर्न इट कि आज मैं पहले 2 घंटे तो पढ़ लू तब मैं देखूंगी या देखूंगा, नहीं तो यार ऐसे ही तुम तो एकदम लग जाते हो, है ना। तो एटलीस्ट अर्निंग सीखो कि मुझे देखना ही है तो पहले मैं इसको जीतू, एटलीस्ट डेवलप दैट विल पावर, अदरवाइज तो कभी नहीं होगा। देर कैन बी ए होपलेस एंड और ए एंडलेस होप। होपलेस एंड हमसे नहीं हो, छोड़ दो, नहीं, ये छोड़, इजी वे आउट। एंडलेस होप नहीं, अभी भी टाइम है, आई कैन डू इट, आई कैन डू इट। सो दैट इज व्हाट यू हैव टू बिल्ड इनसाइड यू। एवरीबॉडी हैज द पोटेंशियल, ठीक है ना, तुमको जगाना है अंदर से कि हाँ मैं कर सकता हूँ। एंड देन मीट एंड टॉक पॉजिटिव पीपल। जो नेगेटिव होते हैं ना उनसे दूर हो जाएगा, वो खुद तो नेगेटिव है तुम्हें भी कर देंगे। ऑलवेज बी विद पॉजिटिव पीपल, थिंक पॉजिटिव, ठीक है ना, यू विल गो अहेड धीरे धीरे, ठीक है। दैट इज व्हाट सो मेनी स्टोरीज आर देयर इन लाइफ, ठीक है ना। कितनी तो मूवीज बना दी मोटिवेशन पे, है ना, वो एक माउंटेन्स को, दैट मूवी वाज देयर, हिंदी मूवी, बिहार में जो ऑल ऑड्स के बाद भी उसने सब कुछ किया। एंड देन यू नो देयर आर सो मेनी इंस्पायरिंग स्टोरीज, वो पढ़ा करो ना 1 महीना, हाउ टू ओवरकम सोशल मीडिया डिस्ट्रैक्शन। फर्स्ट सेट ए गोल, ठीक है ना, कि पहले मेरा गोल उसके बाद गए। और देखो तुम कई फ्रेंड्स हैं जिससे अच्छा नहीं होता, तुम उनको हेट करते हो क्योंकि तुम्हें वो पसंद नहीं है, क्योंकि वो तुम्हें हार्म करते हैं, नेगेटिव बोलते हैं, तो भैया इसको क्यों पसंद करते हो? दे आर किलिंग योर टाइम, दे आर किलिंग योर करियर। नोबडी इज गोइंग टू आस्क यू हाउ मेनी फेसबुक लाइक्स यू गॉट, बट इफ यू स्कोर मार्क्स एवरीबॉडी इज गोइंग टू आस्क यू एंड यू आर गोइंग टू शाइन। सो सेट ए गोल कि मुझे एक गोल अचीव करना है और इसके बीच में कौन कौन आ रहा है। खाली एक तुम आते हो और तुम्हारा सोशल मीडिया आता है, आज के डेट में और कोई नहीं आता। ये वीडियो गेम्स बाहर निकल आओ भैया इससे, अगर 1 महीना नहीं छोड़ोगे मैं बता रहा हूँ, यू विल गो पिक अप ऑन पैटर्न्स। पैटर्न्स का मतलब है कि कौन से टाइम पे क्या ट्रिगर करता है, क्या तुम्हारा प्लेटफॉर्म है जो तुम्हें ले जाता है, तो उसको आइडेंटिफाई करो एंड ट्राई टू फिक्स योर एंटायर शेड्यूल सो दैट यू स्टार्ट विद ट्रबल स्पॉट। और रोज सुबह उठते ही बोलना मुझे आज ये नहीं करना, छोड़ो। सो दैट इज हाउ यू हैव टू मोटिवेट योर सेल्फ, बिकॉज समवन इज हार्मिंग यू एंड यू आर नॉट इवन नोइंग इट। नोटिफिकेशन सेटिंग, जैसे टोन बजता है ना मन करता है उठा लो, सब इंस्टा इनकी नोटिफिकेशन बंद कर दो भाई, जो जरूरी है वो रखो, चेंज नोटिफिकेशन सेटिंग्स अभी एकदम जाके, तो मेरे से ज्यादा देर। स्टार्ट ए मॉर्निंग रूटीन, अगर देखो उठते ही तो मोबाइल उठाते हो तो बस खत्म, तो इसको इतना दूर रखो कि मिले ही नहीं, ठीक है ना, खुद ही छुपा दो ऐसी जगह कि मिले नहीं 1-2 दिन, मैं तो कहता हूँ 2 महीने ही ना मिले, ठीक है। सो दैट इज व्हाट मॉर्निंग में तो ये प्लीज मत देखा करो, इट किल्स योर आधा टाइम, प्लीज कम आउट ऑफ इट। लिमिट योर ऐप यूसेज, जैसे मैंने कहा कि टाइम फिक्स कर लो, शेड्यूल में डाल रहा है ना कि मैं देखूंगी इसको, तो भाई आधा घंटा 20 मिनट डालो बस उतना ही है, फिर छोड़ दो, फिर देखते ही नहीं रहना, ठीक है ना। एनीथिंग यू लाइक, यूट्यूब हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, चैटिंग हो सकती है, चैटिंग भी लिमिट करो। देन इंप्लीमेंट रिवॉर्ड प्रोग्राम कि आज मैंने ये किया कंप्लीट तो मैं 10 मिनट देखूंगी, अर्निंग में ट्राई टाइम बॉक्सिंग। यू ब्लॉक ऑफ सेक्शन ऑफ टाइम टू डेडिकेट, फॉर एग्जाम्पल यू कैन ब्लॉक फर्स्ट आवर ऑफ द वर्क टू रिप्लाई टू ईमेल्स एंड दैट इज इट। या तो आप थोड़ा थोड़ा टाइम लगा दो कि भाई मैं ये ब्लॉक ऑफ कर रहा हूँ, इसी टाइम में करूंगा, इसके अलावा कभी भी नहीं करूंगा, और वो टाइम लो जब तुम पढ़ नहीं सकते हो, बहुत बोरिंग टाइम, यहाँ कुछ नहीं करना है, नहीं है, अदरवाइज आई एम नॉट सजेस्टिंग, इससे तो बाहर आओ, लेकिन नहीं आ सकते तुम एडिक्ट हो गए हो,
एक ड्रग एडिक्शन था, आज एक ये सोशल मीडिया एडिक्शन है. सो दैट इज हाउ यू कैन डू. एंड द बेस्ट वे टू गेट आउट ऑफ दिस इज पिक अप ए हॉबी, मे बी प्लेइंग ए चेस, मे बी प्लेइंग ए गेम. अगर तुम्हारे पास वो होगा और उसके लिए टाइम नहीं होगा तो डेफिनेटली ड्रॉइंग कैन बी अ हॉबी, म्यूजिक कैन बी अ हॉबी. पिक अप समथिंग विच डिस्ट्रैक्ट्स यू एंड देन हाफ द बैटल इज वॉन. अटेम्प्ट सोशल मीडिया फास्ट, कुछ नहीं होता. तो एक दिन पहले 2, 3, 4, 6 घंटे अटेम्प्ट करो कि क्या मैं दूर रह सकती हूँ. अगर तुम रहने लग जाओगे तो होगा. कोविड में भी तो घर से बाहर नहीं निकले थे, वो भी तो इम्पॉसिबल था, पर तुम घर में पड़े रहे. तो क्यों नहीं सोशल मीडिया पॉसिबल है, इसको भी कर दो. 2 महीनों के लिए दे दो कि नहीं चाहिए. दिस विल इंप्रूव योर स्कोर ए लॉट. एंड जितना कम पोस्ट करोगे, कम स्टेटस डालोगे, कम करोगे, उतना ही लोग कम रिप्लाई करेंगे, उतना ही सुखी रहोगे. ठीक है? और फिर भी तुम्हें नहीं समझ में आ रहा तो प्लीज गो अहेड, आई कांट एक्सप्लेन. दिन में 4, 3, 4, 5 घंटे वेस्ट हो जाते हैं. ठीक है ना? तो दिस इज समथिंग विल अर्न योर स्टडीज. ठीक है? दैट इज वॉट यू हैव टू डू एक्चुअली. वॉट इज द ट्रिगर पॉइंट? करो, मैं इसके खिलाफ नहीं हूं, बट एक्सेस मत करो. So that is what it is. If you can do during exams, you will do it. Take example of PV Sindhu, the Olympic silver gold silver medalist at Rio Olympics. PV Sindhu was a big addict of mobile phone. और उसने 1 मिनट भी दूर नहीं कर सकते. उसके कोच ने बोला अगर ओलंपिक मेडल जीतना है 3 महीने दूर रहना पड़ेगा. उसकी तो जैसे किडनी मांग ली, ऐसे हो गया. She somehow tried it and then 3 months she did not pick up her mobile. And she won silver. And she got to know कि ये मेरी problem. Focus हटता है, concentration हटता है. That is what the problem is. So you have to get out of. So what are the things you can do? Start with any one of them. Yeah, there are so many things you can put your time into them. And एक चीज जिस पे मैं चाहता हूँ, reading. If you spend your time in reading, nothing like that. तुम हर एंट्रेंस एग्जाम क्रॉक करोगे. अब CUET, CAT, सब कॉम्प्रिहेंशन पूछते हैं, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. सो बी ए वोरेशियस रीडर. इफ यू आर ए वोरेशियस रीडर, भूख होनी चाहिए. वोरेशियस का मतलब होता है भूखा किसी चीज का. सो इफ यू आर वोरेशियस रीडर, यू विल इंप्रूव योर ग्रामर, यू विल इंप्रूव योर स्पेलिंग्स एंड तुम अनोइंगली ट्रेंड हो जाओगे एक अच्छा रीडर बनने में. और हर एंट्रेंस एग्जाम में अब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन ही आता है. अब मर्जी तुम्हारी है, बुक्स पढ़ो ना यार, जितनी पढ़नी है वो क्या बढ़ाओ. सो दैट व्हेन द एग्जाम कम्स, तब कोचिंग कोचिंग कुछ नहीं लेनी पड़ेगी. यू विल बी सेल्फ ट्रेन्ड कि मेरे को वो क्या आती है, मेरे को रीडिंग आती है. दैट इज व्हाट यू हैव टू डू बच्चे. मिनिमम 30 मिनट्स पर मेरे ख्याल से बिफोर बेड एंड ऑल मेक देम योर फ्रेंड्स. अब मोबाइल छोड़ के बुक्स को अपना दोस्त बना लो कि हाँ मुझे कोई जरूरी नहीं स्टडी बुक्स हो. तो बहुत सारे सेक्शंस है, स्टार्ट रीडिंग. अगर न्यूज़पेपर का एडिटोरियल अभी से पढ़ने लग गए ना, तो तुम जब कैट का सबसे बड़ा एमबीए का एग्जाम होता है IIM का, तुम उसको क्रैक करने लग जाओ. आई एम टेलिंग यू योर जनरल नॉलेज विल इंक्रीज. 12th के बाद एंट्रेंस में जीके पूछते हैं. अभी मैं यहाँ पूछने जाऊंगा अगर बच्चों को, तो कौन मुझे वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का नाम बता सकता है? हु कैन टेल मी? कोई नहीं. Nobody, ना? Does anybody जेपी know? Yeah. धनकर, Yes, absolutely. Who is the Chief Justice of India? चंद्रचूड़, Okay. So you have चंद्रचूड़, डी आर डी वाई चंद्रचूड़, Who was the Chief Guest on इमैनुअल 26 January Republic Day? मैक्रोन. So very few are answering. That means जो लोग पढ़ते हैं. So children develop this habit. तुमको 10th के बाद entrance में half बस तैयारी कैसे हो जाएगी. And अगर आप IAS या कभी ये देने जाते हो, if you start reading variety of topics, तुमको IAS के exam में interview वगैरह में इतना easy होगा कि you will not find कि ये है. This is what it is. Newspaper reading आज से शुरू कर लो अगर नहीं किया. At least begin with headlines. It will help you a lot. माइंड मैप नोट्स मैं अब आपको दिखा रहा हूं. ये एक सैंपल है किसी क्लास का. ये चैप्टर का नाम है और ये चैप्टर को बुक में 30 पेजेस होनी है और मैं 1 पेज में लेके आया. सी दिस आर द टॉपिक्स इन दिस चैप्टर. एक चैप्टर है टाइम मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट. तो इन्वेस्टमेंट क्या है, पैसा कहाँ से लाना है, डिवाइड कैसे करना है, बहुत सारे टॉपिक्स हैं. तो आप अपने चैप्टर के ऐसे पॉइंट्स बनाओ कि क्या क्या है.
फिर उस पॉइंट्स के नीचे ये बनाओ कि इसमें क्या क्या मेन पॉइंट है, फिर देखो इसमें क्या मेन पॉइंट है, इसमें क्या है, बहुत शॉर्ट में लिखो, बहुत शॉर्ट में देखो, ऐसे पूरा ये 30 पेज का चैप्टर देखो मैंने एक पेज में कैसे बनाया, A3 का पेज लेना है और ऐसे सेंट्रल है, इसको ऐसे ले गए डिपेंडिंग ऑन हेडिंग्स, ये देखो पूरा चैप्टर एक पेज में, अगर हर चैप्टर के समरी नोट्स बना लोगे ना तो विद इन 3 आवर्स यू कैन रिवाइज पूरे चैप्टर। देखो किसी को इन्वेस्ट करना है तो कैश का फ्लो देखेगा, उससे रिटर्न क्या आएगी ये देखेगा, तो ये सब चीजें यू कैन मेक अकॉर्डिंग टू यू। साइंस SST में सॉइल्स पढ़ते हो, टाइप ऑफ सॉइल, उस सॉइल के बारे में आगे मेन मेन पॉइंट्स लिख लिए, सो दैट बिफोर गोइंग टू एग्जाम यू कैन रिवाइज एट द फास्ट वे। अब बिजनेस जैसे यहाँ पे दिया है लेफ्ट में कि नेचर ऑफ बिजनेस क्या है, तो नेचर ऑफ बिजनेस में दिया है कि अगर फिक्स्ड कैपिटल का मतलब जो बिजनेस में फिक्स होता है, फॉर एग्जाम्पल मशीन एक बार लाते हैं और उससे गारमेंट्स बनेंगे तो बनता है, तो अगर मुझे पैसा लगाना है फिक्स्ड में तो ये बता रहा है नेचर ऑफ बिजनेस क्या होगा, सो ऑन। सो यू कैन मेक फॉर योर थिंग, इंडियन नेशनल मूवमेंट, फेब्रुअरी रेवोल्यूशन, फ्रेंच रेवोल्यूशन, इतने सारे हैं, मेक ए हेडिंग, फ्रेंच रेवोल्यूशन कॉजेस क्या थे, मेन लोग क्या थे, तो यू कैन हैव स्मॉल स्मॉल हेडिंग्स एंड देन वंस यू मेक इट योरसेल्फ यू विल रिमेम्बर इट। और स्कूल में इनको ले जाओ रिवाइज करने के लिए, A3 शीट लो बड़ी सारी एंड स्टार्ट डूइंग इट। प्रॉब्लम आया तो आई एम देयर, आस्क मी सर ये टॉपिक है ये बड़ा आंसर आप बनाओ, मैं बना के ग्रुप में पोस्ट कर दूंगा, देन यू कैन गेट आइडिया, दैट इज हाउ यू हैव टू स्टार्ट डूइंग ग्रेजुअली। गेटिंग इट, सो दिस इज हाउ द थिंग इज, कि मेक थिंग्स शॉर्ट इजी सो दैट यू कैन कीप डूइंग इट एंड यू विल डेफिनेटली डू मच बेटर। रिविजन सेम डे, लॉ क्या है, जिस दिन तुम पढ़ो 24 आवर्स के अंदर पहला रिविजन किया करो, सेकेंड रिविजन आफ्टर 3 डेज, थर्ड रिविजन आफ्टर ए वीक, बस इतना कर लिया ना वो लॉन्ग टर्म में चली जाएगी, वो किसमें चली जाएगी, लॉन्ग टर्म में। एंड वंस यू डू इट मैन, एंड सबसे इंपॉर्टेंट टेक केयर ऑफ मिनट्स, आवर्स विल टेक केयर ऑफ देमसेल्फ। 10 मिनट भी होते हैं ना तो डोंट से, और कुछ लोग होते हैं अच्छा हम 2 घंटे, 10 मिनट्स एक आंसर पकड़ती हूँ मैं, पढ़ के याद कर लेती हूँ, और उसका फायदा बताता हूँ, मेमोरी का प्रिंसिपल है, अगर डाटा कम आया तो वो उसको कॉम्प्रिहेंड करता है, स्टोर कर लेता है, लेकिन डाटा आते जा रहा है तो उसको भी तो कॉम्प्रिहेंड करने में टाइम लगता है, इट स्टार्ट्स लूजिंग आउट। तो जब तुम 10 मिनट में कोई चीज पढ़ते हो ना तो ब्रेन को खाली उतना ही स्टोर करना है, तो देन इट विल स्टोर इन अ बेटर वे, तो दैट इज वाई यूज मिनट्स एंड वॉच रिकॉर्डेड लेक्चर्स। जब पढ़ने का मन नहीं होता ना तो सिंपल क्या करो, कोई भी रिकॉर्डेड लेक्चर चला दो, आवाज कानों में आती रहेगी तो योर ऑडिटरी मेमोरी, आप सुन रहे हो, यू विल स्टिल बी स्टडी बिकॉज ऑडिटरी मेमोरी, गाने कैसे याद करते हो, सुन के तो याद करते हो, तो इसी तरह कोई रिकॉर्डेड लेक्चर चला दो हो जाएगा। मान लो तुमने कुछ पढ़ा है, अपनी वॉइस नोट में उसको समरी रिकॉर्ड करके छोड़ दो, जब पढ़ने का मन नहीं हो अपनी वॉइस नोट में समरी चला लो, मैंने ऐसे ऐसे याद किया, रिविजन हो जाएगा। विदाउट रिविजन योर स्टडी इज यूजलेस, so you need to keep revising as you study, that is how you will achieve your goals, ठीक है ना, take care of minutes for hours will take care of themselves, ठीक है। और कोई भी सब्जेक्ट को ना बोरिंग मत बनाओ, if you start hating your mind will start hating, वो सब्जेक्ट ऐसे ही नहीं रहेगा, हिस्ट्री कौन पढ़ेगा, इतना किसने हिस्ट्री बनाई, बस ये चीजें करते रहोगे ना तो टाइम निकल जाएगा, अब जिसने बनानी थी बना दी, तुम्हारे बोलने से तो जाएंगे नहीं, पढ़ना तो है ना, तो व्हाई डोंट यू स्टार्ट, लेक्चर वाली खत्म करो भाई, एंड ये सारा हिसाब होता है मिनट्स का कि क्या क्या करना है, तो हर 10 दिन में ऐसे पीरियड निकालो जब तुम 10 10 मिनट 5 5 मिनट यूज कर सको, फिल इन दोस गैप्स एंड यू विल डेफिनेटली हैव इतना टाइम। आप बोलोगे क्या करूं, आज संडे है, मेरे लेक्चर के बाद 2 के बाद जो मैंने आज शेड्यूल दिया है फॉलो करके देखो, फॉलो करके देखो और फिर देखो कि तुम लोग कहाँ पहुंचते हो, बट इफ यू डोंट डू इट, नहीं कल से करेंगे, कल से क्यों करेंगे, आज सिखाया है 1:30 बजे जब सेशन खत्म हो जाएगा 5 7 मिनट में, फिर लंच करो थोड़ा नैप लो और आज से शुरू करो और नेक्स्ट वीक पक्का करो, एंड देन यू विल सी यू एक्चुअली डू इट। और ये आपको देखना है कि जो टर्म वाइज वेटेज क्या है उसके हिसाब से पढ़ना है, पूरे कोर्स में टर्म टू ज्यादा पूछा जा रहा है तो डू मोर स्टडी ऑफ दिस, गिव मोर टाइम,
देन रिवाइज, रिवाइज के बिना कुछ नहीं होता, ठीक है ना। सो दैट इज, एंड वीक सब्जेक्ट्स अर्ली मॉर्निंग एंड आफ्टरनून, जब भी वीक सब्जेक्ट पढ़ने हैं तो अर्ली मॉर्निंग पढ़ो या नैप लेने के बाद पढ़ो, क्योंकि ब्रेन हैज टू बी फ्रेश। अगर ब्रेन फ्रेश नहीं है और तुम पढ़ रहे हो ना, तुम खाली पढ़ रहे हो, जा कुछ नहीं रहा। इट इज लाइक हिटिंग ए बॉल ऑन टू द वॉल एंड फिर रिबाउंड आ रहा है, वैसे ही होता है। जब तुम पूरे दिन पढ़ना है सकते हो ना विदाउट नैप, ऐसे ऐसे स्टडी कर जाता है, फिर तुम लास्ट में पढ़ रहे हो, ये सत्य है, कुछ जा रहा है, ये तुम्हारा भ्रम है, ठीक है ना। तो ऐसे नहीं है, तो इसीलिए ये है। एंड स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स, ठीक है ना, जो स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स है वो बीच में पढ़ो, जो तुम्हारे लिए इजीली लर्न होते हैं, क्योंकि जब बीच में वीक टाइम में जब बहुत पढ़ चुके, स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट जो तुम्हें आते हैं वो तुम इजीली कर लोगे, लेकिन वीक में ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन चाहिए। सो दैट इज व्हाट इज वेरी इंपॉर्टेंट, राइट। लीन टाइम में पढ़ना है, स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट्स लीन टाइम में, वीक सब्जेक्ट स्ट्रॉन्ग टाइम। यू नीड टू डू सो मेनी स्मॉल थिंग्स चिल्ड्रन, खाने से लेके पीने से लेके, ये तो कुछ खास नहीं है, रिकॉर्ड टाइम यूज, ठीक है ना। ये जब तक नहीं देखोगे कि मैंने शेड्यूल क्या किया, मैंने अचीव क्या किया और मेरा टाइम वेस्ट कहाँ हो रहा है। कई बार मुझे लगता है 2 घंटे में हो जाएगा, नहीं हो रहा, तो तुमको अगली बार प्रिपेयर ऐसे करना है कि ये सब्जेक्ट में मैं थोड़ा वीक हूँ, मुझे टाइम लगता है। बट चिल्ड्रन डोंट गो आफ्टर वन सब्जेक्ट। मैंने कुछ बच्चों को देखा, मैथ्स तो यार मैं मैथ्स ही करता रहा, अरे भाई हर पेपर 100 मार्क्स का है, एक मैथ्स में तुम 4 गुना टाइम दे दोगे तो 400 नहीं आएंगे, बट बाकी 4 सब्जेक्ट उससे सफर करेंगे। सो ऑलवेज गिव बैलेंस टाइम, और अगर मैथ्स बहुत मुश्किल लग रहा है तो मैं तो ये कहता हूँ बाकी सब्जेक्ट पहले पढ़ लो, 5 सब्जेक्ट है, 4 पहले पढ़ लो, फिर मैथ्स को धीरे धीरे करते रहो, ठीक है ना। सो वॉट हैपन्स इज, इंस्टेड ऑफ डूइंग टू मच ऑन ए वीकर सब्जेक्ट, देन यू विल लूज आउट ऑन अदर सब्जेक्ट। सो यू हैव टू प्लान इट दैट वे, बैलेंस सबको देना है। अगर सबको नहीं दोगे तो फिर यू विल नेवर बी एबल टू डू इट, ठीक है ना। सो दैट इज व्हाट दिस टाइम। एंड वन थिंग इज दैट नोबडी कैन मेक यू इनफीरियर विदाउट योर कंसेंट, तुम अलाउ करते हो। और जिसको भी प्रॉब्लम हो ना, मेरे से बात करो यार, कि सर हमसे ये लो हो रहा है, हम नहीं कर पा रहे, आप हेल्प आउट करो, आई विल बी देयर यार, डोंट वरी। बट देन डोंट लूज आउट, अभी बहुत टाइम बचा है। जो बोर्ड दे रहे हैं उनके लिए 15 फेब से शुरू होगा, बहुत टाइम। जिनके फेब 15 से 20 से एग्जाम हो रहे हैं, आज 28th है, 3 दिन अभी ये बचे हैं गुरु, और 15 18 दिन, 18 में तो 14 डेज, एट द रेट 10 आवर्स यूज कर लो, 140 होता है, 140 में तो हर सब्जेक्ट अभी तक खत्म हो जाएगा। जो अभी भी पढ़ना शुरू करेंगे ना वो भी हो जाएगा। भाई थियोरिटिकल सब्जेक्ट्स को सुनते रहना है, और सुनते रहोगे तो बीच बीच में वो याद होते रहेंगे। तो यू हैव टू फाइंड आउट फर्स्ट, मेक ए स्टडी, तुम प्लानिंग ही नहीं करते हो, इसीलिए होता है। तो धीरे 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 धीरे, नाउ इफ एनीबॉडी हैज एनी क्वेश्चन, कोई प्रॉब्लम है स्पेसिफिक, क्योंकि किसी और की होगी तो उसको भी हेल्प होगा, यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन टू मी, किसी को भी, 4 धाम से दूर होके बस रहो तो बढ़िया होगा। एनीबॉडी वॉन्ट्स टू आस्क एनीथिंग स्टडी स्पेसिफिक, कैसे पढ़ना चाहिए, क्या याद है, कहीं कोई डिफिकल्टी, आस्क मी इफ यू वॉन्ट। No questions? सर, आई हैव अ क्वेश्चन। Yeah. सर, जब हम नोट्स बनाते हैं तो सर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कि इवन नोट्स ही बनाते रह जाते हैं, उसमें कुछ याद नहीं होता। तो सर उसका क्या, कैसे रखें कि हम नोट्स भी बनाए और साथ में याद भी हो? देखो बच्चे, आपको जब नोट बनाना है, पहला फिक्स्ड कि समरी नोट्स बनेंगे, तो एक बार नोट बनाया उसके बाद उसको याद करना जरूरी है, और शाम को रिकॉलिंग, फिर उसको बिगर देखे, धीरे धीरे रिकॉल करने पे जाओ। तुम घर में ट्रैवल कर रहे हो या कहीं वॉक कर रहे हो, जस्ट ट्राई कि अरे उसमें 5 पॉइंट क्या थे। से फॉर एग्जाम्पल यू आर डूइंग एनीथिंग इन हिस्ट्री, ठीक है ना, इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट फॉर एग्जाम्पल, गांधी जी आए, तो गांधी जी तो जनवरी 1915 में आ गए, फिर क्या किया, फिर कुछ कुछ नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ, गांधी जी ने दांडी मार्च की, गांधी इरविन पैक्ट किया। तो इसको मेन मेन हेडिंग को डालो कि उन्होंने मेन मेन क्या किया, एंड देन डू इट। यू कैन नॉट कीप ऑन मेकिंग नोट्स एंड नेवर ट्राई टू राइट ईच लाइन बाय लाइन, यू कैन नॉट आंसर, यू मस्ट हैव ए हेडिंग और उस हेडिंग को एलाबोरेट करो कि गांधी जी ने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट किया तो ब्रिटिशर्स के खिलाफ, कि उनका हम कपड़े नहीं खरीदेंगे, उनके हम वो नहीं लेंगे, उनको इंस्टेड ऑफ वॉयलेंस कॉपरेट मत करो। तो दैट इज द वे आउट। सो व्हाट हैपेंस इज, यू नीड टू मेक दोज नोट्स इन ए वे, ठीक है ना, एंड देन एलाबोरेट ऑन। तो अगर हमने इंडिपेंडेंस शुरू किया, सो फर्स्ट यू मस्ट नो रफली कि
इंडिपेंडेंस में मेन कैरेक्टर्स में क्या था या गांधी जी का रोल क्या था। सो मेक आउट से नॉन कॉपरेशन से दांडी मार्च से साइमन कमीशन आया सो फिर इसके नीचे क्या क्या मेन पॉइंट्स है वो लिखो। सो ट्राई टू डू इट दैट वे एंड इन योर हैंड राइटिंग एंड देन एंड आफ्टर डूइंग दिस इसको ठीक से करने के बाद एक बार टेक्स्ट बुक पढ़ो सो यू गेट मोर। सो व्हाट हैपेंस इज ट्राई टू री इन्फोर्स थिंग्स, ठीक है ना। जब तक री इन्फोर्स नहीं करोगे ये, और ये तो एक ही बार बना रहा है, एक बार बन गया इसको बार बार थोड़ी बनाते रहना है। इफ यू कीप ऑन मेकिंग, और एक ऑर्गेनाइज वे में कॉपीज होनी चाहिए। इफ यू डोंट मेक ऑर्गेनाइज वे में कॉपी तो स्कैटर्ड रहेगी, हर बार वो ढूंढने में इतना टाइम लगेगा। हर कॉपी को नंबर करो, शेल्फ पे रखो, मार्क कॉपी वन कॉपी टू, उसके बाहर डिस्क्रिप्शन होना चाहिए इस कॉपी में क्या है, बाहर देखा उसी से पता चल गया, अदरवाइज आप पेजेस पलटते रहो। फॉर्मूला याद नहीं होता तो लिखो, जैसे वॉल्यूम है सिग्मोन का वॉल्यूम तो पाई आर स्क्वायर एच बाई थ्री, ज्यादातर बच्चे बाई थ्री भूल जाते हैं। तो जब एक बार याद किया दिन में लिख के देखो, उसके बाद शाम को एक और बार भी क्या बस में बैठे हैं कोण का वॉल्यूम क्या था। सो व्हाट 4 टाइम्स ये करोगे तो इट विल स्टार्ट कमिंग। लेकिन हम मैं बताता हूँ एग्जांपल, हम नाम क्यों भूलते हैं। किसी ने नाम बताया मेरा नाम अश्विन है, ठीक है अश्विन जी। अब एक चीज होता है हमने सुना, अरे यार उसने क्या बोला था। द बेस्ट वे टू डू इज जब किसी ने बोला मेरा नाम अश्विन है तो सॉरी आई डिड नॉट हियर, जानबूझ के बोलो व्हाट इज योर नेम अश्विन, आर यू रिलेटेड टू दैट क्रिकेटर अश्विन, नो नॉट आई एम नॉट रिलेटेड, हाउ डू यू स्पेल आउट योर नेम, ASWIN, वो बोलेगा नहीं, ASHWIN। तो इतनी देर में तुमने अश्विन को कितनी बार री इन्फोर्स कर लिया। नाउ कैन यू टेल मी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ अश्विन, इज देयर सम स्पेसिफिक मीनिंग। सो व्हाट हैपेंस उसके नाइन पे तुमने 2 मिनट स्पेंड किए, नेक्स्ट टाइम वो आएगा यू विल नॉट से अरे तुम्हारा नाम क्या है, यू नो यू एसोसिएटेड हिम विद अ क्रिकेटर, यू आस्क्ड हिज स्पेलिंग, यू आस्क्ड हिज मीनिंग, सो देयर आर सो मेनी थिंग्स। और जब किसी आदमी को देखो उसके कान नाक सबके अलग होते हैं, सो यू कैन ऐड फीचर्स एंड यू विल नॉट फॉरगेट। सो व्हेन यू स्टडी फॉर फर्स्ट टाइम स्पेंड सम टाइम एंड यू विल नॉट फॉरगेट। एनीबॉडी एल्स, सब कह रहे हैं बोर कर दिया सर, हम है ही नहीं, सब सो रहे हैं। Sir, can I ask something? Sir, या श्योर is making flow chart better than specifically writing everything? yes it is always much better because the information flows one by one and that is what you have to do in exam. Main heading should come and then you should be able to express, and no examiner will ask you to write word by word. Your main heading whatever and the theme should be there. So prepare as much flow charts you can so that your right brain starts working. You should definitely make more of flow charts, that's anyway handy. किसी को फॉर्मूला लर्न करने में दिक्कत आता है? यस सर, द ओनली वे आउट इज फर्स्ट ऑब्जर्व द फॉर्मूला व्हाट इज देयर, स्पेंड सम टाइम ऑन द फर्स्ट टाइम देन राइट ओके एंड यूज इट। हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन करते हैं ना, फॉर्मूला नहीं लिखते। तो जब शुरू में क्वेश्चन करो यूजिंग द फॉर्मूला, ये जितना लिखोगे इट विल बी मच इजी एंड ट्राई टू एसोसिएट विद इट। कि अब वॉल्यूम है तो फॉर्मूला में डिग्री 3 होना चाहिए, जैसे यहाँ 2 है या 1 है, ये 2 है ये 1, तो हमेशा वॉल्यूम में 3 होगा और एरिया में डिग्री 2 होगा। कई बच्चे ये नोट ही नहीं करते, तो वॉल्यूम इज ऑलवेज क्यूबिक, यू विल हैव पावर 3 ऑफ द वेरिएबल्स, ठीक है ना। तो ये सब चीजों को धीरे धीरे आपको स्पेंड करना है टाइम, कंपेयर करना है कि कहाँ से क्या आया एंड विजुअलाइज भी करना है, तो ग्रेजुअली इट विल कम। देखो एवरी थिंग हैज अ वे ऑफ लर्निंग, थियरी हो प्रैक्टिकल हो, सो यू हैव टू हैव सम टाइम स्पेंड ऑब्जर्वेशन, इस फॉर्मूला में उससे अलग क्या है, इस डेफिनेशन में उससे अलग क्या है, देन यू विल ग्रेजुअली स्टार्ट। यूनिट्स का ध्यान रखना है कि इसका यूनिट क्या होता है, उसका यूनिट क्या होता है, कंक्लूजन लिखना आंसर का। और एक चीज और बताता हूँ बच्चों, जो कि आप एग्जाम में एरर करते हो, मैं आपको थोड़ा सा उसके ऊपर क्या होता है, हम आंसर शीट में जब लिख रहे होते हैं तो दिस इज द आंसर शीट विद टू पार्ट्स। अब क्या होता है आई टेल यू, तुमने इस पेज में क्वेश्चन किया, डायग्राम बनाया, एक सर्कल बना दिया ये, और कुछ इसका प्रूफ कर रहे हो, करते करते आ गया और अब नेक्स्ट पेज में जाना,
अब जब नेक्स्ट पेज में जाओगे ना, यहां से कॉपी करके लिखोगे, अब अगर ये ए है, बी है, सी है, ओ है, यू विल ऑलवेज कम बैक टू दिस पेज और एज सच यू विल हैव एरर। अगर ऐसी सिचुएशन फंस जाए, दो में है, तो कट दिस पेज, राइट पीटीओ एंड ओपन नेक्स्ट पेज जिसमें दोनों पेजेस आमने सामने हैं, एंड देन फिगर यहां और लिखना भी है। इट विल बी मच इजी। व्हेनेवर यू टर्न ए पेज ऑलवेज गो बैक एंड सी। अब कई बार होता है ना, यहाँ वैल्यू 100 थी और कॉपी की, यहाँ वो 1000 बन गई, गया। ये सब होता है कॉन्सेंट्रेशन लैप्स। किसी का पेंसिल बॉक्स गिरा, इधर उठे और लिखना शुरू किया, गए। सो यू हैव टू सी दैट वेयर इज द चांस फॉर एरर, ठीक है ना। तो जब भी हम पेजेस फ्लिप करते हैं या ये करते हैं, तो ज्योमेट्री या इसके क्वेश्चंस जब करो, दोनों सेम पेज पे करो, ताकि डायग्राम भी एक तरफ हो और ये भी, ठीक है। तो चलो, विल हैव मोर ऑफ दिस सेशंस। यू ऑल कैन बी इन टच विद मी एंड ट्राई टू डू एटलीस्ट वन और टू थिंग्स व्हिच आई सेड टुडे ग्रेजुअली। सारा ये एक साथ करना कहीं जरूरी नहीं है कि सर ने बोला आज ही हम करेंगे, ऐसा कहीं नहीं करना। आज कुछ शुरू करो, उसको इम्प्लीमेंट करो पहले, जब वो कर लो फिर दूसरे पे चलो, एंड यू विल डेफिनेटली हैव सक्सेस, ठीक है। थैंक यू सो मच एंड हैव फेथ इन योर सेल्फ, एवरीथिंग विल बी देयर। अभी बहुत टाइम बाकी है, डोंट वरी, टाइम की टेंशन मत करो, टाइम बहुत है, यूज करने की टेंशन, राइट। बाय चल, हाय सर, थैंक बाय। यू सर, थैंक यू सर। ओके।